अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है गाइस। उम्मीद करता हूँ सब लोग आरोफियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो है आयोलीफ प्लस सिरप के बारे में। ये आयोलीफ सिरप जो है खांसी के लिए होता है और शुगर फ्री में आ जाता है। ये आयोलीफ एक पत्ता होता है, उससे तैयार किया जाता है। ये जो है दोनों तरह की खांसी के लिए इस्तेमाल होता है, जो खुशक हो जाए या बलगम हो, उन दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसकी तरीक़ाकार डोज जो है वो 2-2 चम्मच 3 टाइम बड़ों के लिए और बच्चों के लिए 1-1 चम्मच 3 टाइम होता है। और जो छोटे बच्चे हैं 2 साल की एज तक, उस 2 साल या इससे कम की एज तक, उन बच्चों के लिए ये इसमें ड्रॉपर आ जाते हैं, वो इस्तेमाल किए जाते हैं 2-2 ड्रॉपर 3 टाइम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब मेरे चैनल को कर दीजिएगा। शुक्रिया।